अस्सलाम वालेकुम नमस्ते दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। अल्लाह के फजल व करम से बहुत बहुत खैरियत से होगे, खुश भी होगे। मैं आपका होस्ट और दोस्त डॉक्टर संजय कुमार एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हमने दोस्तों कफ़िंग क्या है, उसके बाद कफ़िंग के काजेज़ पढ़े, उसके बाद कफ़िंग के जो वार्निंग साइन है जिसकी वजह से अगर वो कफ़िंग के साथ हो हमें डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पड़ती है, उसको पढ़ा। उसके बाद कुछ इन्वेस्टिगेशन जो हमें डायग्नोसिस में हेल्प करती हैं उसके बारे में डिस्कस किया। उसके बारे में हिफाजती मेजर प्रिकॉशन के बारे में हमने डिस्कस किया कि कौन कौन से हिफाजती मेजर हैं जो कफ़िंग के साथ हमें आम जिंदगी में इख्तियार करने चाहिए, जिससे ना सिर्फ हम खुद को महफूज कर सकते हैं, दूसरों को भी इन्फेक्शन से बचा सकते हैं। उसके बाद आज जो हमारा मौजू है, आज का जो हमारा उन्वान है कि कफ़ को कैसे कैसे ठीक करें, कफ़ का इलाज कैसे करें। तो फार्माकोथेरेपी में जैसे कि मैंने पहले भी बताया था आपको कि कफ़ एक अलामत है जो हमें बताती है कि जिस्म में कोई बीमारी है। कफ़ इज़ ए सिम्टम विच इंडिकेट अंडरलाइन डिजीज़, कोई अंडरलाइन डिजीज़ है। तो अंडरलाइन डिजीज़ अगर किसी बैक्टीरिया की वजह से, बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से, तो हम एंटीबैक्टीरियल से उसका ट्रीटमेंट करेंगे। अगर किसी वायरल की इन्फेक्शन की वजह से तो एंटीवायरल के हिसाब से उसका ट्रीटमेंट करेंगे। अगर सीजनल है तो छोड़ देंगे, कुछ दिनों के बाद सेल्फ चालू हो जाएगी। अगर किसी एलर्जी की वजह से तो एंटी एलर्जिक देंगे, उसकी वजह से उससे ट्रीट हो जाएगा, उससे इसका इलाज हो जाएगा। उसके अलावा कुछ सिरप्स हैं जिसमें एंटीट्यूसिव में जो है ये क्या कहते हैं, जो कफ रिफ्लेक्शन है उसको कंट्रोल करती हैं, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट। उसके बाद दूसरे नंबर पे एक्सपेक्टोरेंट कफ है, जो क्या कहते हैं, जो थिक म्यूकस है उसको लूजन करते हैं ताकि वो कफ के साथ इजीली जिस्म के साथ बलगम निकल सके। उसके बाद एंटी हिस्टामाइन है, ये एंटी एलर्जिक तौर काम करता है। ये क्या करता है, जो वेसल्स हैं उनको नैरो करता है और चेस्ट की जो डीकंजेशन होती है उसे कंट्रोल करता है। उसके बाद डीकंजेशन, हाँ, तो ये भी चेस्ट की डीकंजेशन को कम करते हैं, वेसल को नैरो करते हैं, वेरो कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने कफ़ की फार्माकोथेरेपी, कफ़ को कैसे इलाज किया जाए वो आज पढ़ा। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर इसी मौजू के साथ आपको कुछ पूछना हो, कोई सवाल करना हो कफ़िंग के बारे में, तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। और तब तक के लिए अपने होस्ट एंड दोस्त डॉक्टर संजय कुमार को इजाज़त दीजिए और SOP पे अमल कीजिए। एक दूसरे से 6 फुट का फासला रखिए, अपने और अपनों का ख्याल रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया।